पक्षी इस वातावरण का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो पर्यावरण के संतुलन के लिए बहुत जरूरी है। पक्षी वातावरण को और भी सुंदर बनाते हैं। कई लोगों को पक्षियों से बेहद लगाव होता है और इसी के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। बया पक्षी, जिसको पी फिलिपिनस पक्षी भी कहा जाता है, ये पेड़ की टहनियों पर लटकता हुआ सुंदर घोंसला बनाकर रहती है। ये समूह में रहना भी पसंद करती है क्योंकि इसकी वजह से इसके बच्चों को परभक्षियों से सुरक्षा प्रदान होती है। ये अपने घोंसले बस्ती के रूप में बनाती है और प्रजनन काल में एक ही वृक्ष में ये आसपास के वृक्षों में कई घोंसले एक साथ देखने को मिल जाते हैं। इस व्यवहार का संबंध संख्या में सुरक्षा से है। फिलीपींस में पाए जाने वाला बया पक्षी प्रकाश में रहने का इतना शौकीन होता है कि अपने घोंसले के चारों ओर जुगनू भरकर लटका हुआ दिखाई देता है।